हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं अर्न नेटवर्किंग और मैं आप सबका मित्र रविशंकर चरपे। चलिए दोस्तों, ये देखिए पुश इट नाम की जो एप्लीकेशंस हैं, अगर आप व्हाट्सअप के नोटिफिकेशंस आते हैं टुई पुई बजता रहता है आपका मोबाइल, चाहे आप स्टूडेंट है, चाहे आप टीचर है, चाहे आप मेरी तरीके से एक प्रोफेशनल वर्कर है, या बहुत अच्छे मतलब एक कहना चाहिए कि बिजनेसमैन है, और आपको जब देखो जहाँ फ़ोन बजते रहता है आपका व्हाट्सअप मैसेज के कारण, चाहे आप वीडियो बना रहे हो या फिर कुछ भी आप कर रहे हो, नेट चला रहे हो, और आपका बस आपके मैसेज पे मैसेज धड़ाधड़ धड़ाधड़ भी आना शुरू हो जाते हैं और आपको डिस्टर्बेंस होता है कुछ भी चीज़ करने पर। तो मेरी तरह आपको फ़ोन साइलेंट रखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि मैं साइलेंट रखता हूँ मैं इसी कारण से। पर अभी मैंने कमाल की एप्लीकेशन के बारे में जाना है, खोजा है और मुझे पता लगा हुआ है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा उस एप्लीकेशन के बारे में, जिसका नाम है पुश यूज़ पायूस इट। ये एप्लीकेशन है, इसको आप गूगल प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लीजिए, जैसे कि मैं कर रहा हूँ मैं, ठीक है ना। और इसका डिस्कशन में लिंक भी मिल जाएगा, और अच्छी लगे तो जो लोग आपके मैसेज से परेशान होते हैं उनको ये जो मेरा वीडियो है अधिक से अधिक शेयर कर दें। और शेयर करने के बाद में इनको मैं इसमें ये भी बता दूंगा कि कैसे इसको वो करना है। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी आगे जो है आपको बताने जा रहा हूँ इसको इंस्टॉल होने के बाद में कि इसको हम कैसे यूज करते हैं, ठीक है। ओके, चलिए दोस्तों, हमारी जो पॉस इट जो एप्लीकेशन है, ठीक है ना, ये इंस्टॉल होने वाली है। अभी इंटरनेट चला गया था, नोटिफाई मुझे आया हुआ था, ठीक है ना। अब मैं आपको बता दूं कि ये जैसी भी इंस्टॉल हो रही है ना, तो अभी मेरा थोड़ा नेट चला गया है, हो जाएगी इंस्टॉल। अभी देखिए नेट आ चुका है, अब ये जो है इंस्टॉल हो रही है। तो दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा कि जो लोग भी आपके मैसेज से फ्रस्ट्रेट होते हैं या आप खुद फ्रस्ट्रेट होते हैं व्हाट्सअप के मैसेज से, है ना, या हमें हमें जो है एडिक्शन हो जाता है व्हाट्सअप एडिक्शन, उसको छुटाने के लिए बहुत ही अच्छी है ये एप्लीकेशन, है ना। जैसे कि छोटा सा बच्चा होता है और उसको बार बार हम चेक करते हैं उसकी इसमें कि इसको कहीं पोटी तो नहीं आई है, उसी तरीके से जैसा कुछ आवाज़ आती है तो हमारे मोबाइल में, तो हमें लगता है कुछ मैसेज आया, तो हमें एडिक्शन हो जाता है दोस्तों। और मैं इससे काफ़ी ज़्यादा मतलब मुझे बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस होता था मुझे। तो कमाल की एप्लीकेशन मेरी सोचा आप लोगों के साथ में शेयर करना चाहिए, आप लोगों को भी इससे फ़ायदा होगा। और अगर आप लोग स्टूडेंट है तो आपको क्लास में, अगर आप टीचर है तो आपको क्लास में ना, अगर आप कुछ भी चीज़ करते हो तो आपको व्हाट्सएप मैसेज से कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा। इस एप्लीकेशन को भी इंस्टॉल हो जा रही है, इंस्टॉल होते से ही इसको हम ओपन करेंगे और मैं आगे की कुछ सेटिंग बता दूंगा, और सेटिंग के अनुसार आप इसको खुद ट्राई कीजिएगा, है ना। जब भी आप इसको जो है एक्टिवेट करके रखेंगे ना, तो उस तरीके से जो है आपको मैसेज आना बंद हो जाएंगे, साइलेंट रहेंगे। चलिए हम इसको ओपन ही कर लेते हैं। ओपन करने के बाद में जो है मैं आपको बता ही देता हूँ मैं, है ना। अभी क्या है, मेरे मैसेज आएंगे, है ना, अगर मैं व्हाट्सअप करूँगा तो मुझे मैसेज आएंगे अभी, ठीक है ना। पर अब मैं इस एप्लीकेशन को अभी क्या है, ये एक्टिवेट ऐप दिखा रहा है ये, है ना। तो मैं इसको क्या है, ये यहाँ से मीटिंग मोड के नीचे से लेके इसको ऐसा कर दूंगा ना, तो मैं ये बताएगा तो ये स्टॉप बता देगा, ठीक है ना। मतलब ये ओके है ना। तो ये बोल रहे हैं इसको FPS ओके कर दिया मैंने, ठीक है ना। तो देखिए मेरे पास जो भी मैसेज आएंगे ना, तो ये मेरा व्हाट्सअप में इतनी सारी जो है, ये इन सब में से मुझे व्हाट्सअप में नोटिफिकेशन नहीं आएगा मुझे, है ना। इवन व्हाट्सअप के अलावा और भी नोटिफिकेशन मुझे नहीं आएंगे। अब रही बात, जब अब मुझे देखना होगा, है ना, तो मैं इसको इस एप्लीकेशन को ओपन कर लूँगा। ओपन करने के बाद मैं यहाँ से इस टाइप से मैं ऐसा ओके कर लूँगा, तो मुझे मैसेज आना चालू हो जाएंगे, ठीक है दोस्तों। मैं अपने हिसाब से जो है मैसेज को देख सकता हूँ, अपने हिसाब से मैसेज को मैं कर सकता हूँ। और हमारा इंटरनेट हम बाकी इसको हम ऑन रखते हुए जो ना, इसमें हम ऐसी सेटिंग करते हुए हम अपना जो है नेट चला सकते हैं, यूट्यूब चलाएंगे, कोई दिक्कत नहीं जाएगी, कुछ एजुकेशन करेंगे, कुछ भी काम करेंगे, गूगल में सर्च करेंगे, हमें व्हाट्सअप के नोटिफिकेशन से कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा दोस्तों। चलिए दोस्तों, मेरी एप्लीकेशन काफ़ी आपको हेल्पफुल लगी होगी, तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, ठीक है दोस्तों। इस टाइप के एड आते हैं, इनको हटा दें। और मैं तो चलो दोस्तों, मुझे तो इससे प्रॉब्लम ही था इससे, है ना, तो मैंने इसको जो है अब कर लिया है। अब मैं कुछ भी करूँगा तो मुझे कोई दिक्कत नहीं जाएगी। आई होप आपको भी इससे फ़ायदा होगा। अगर फ़ायदा हो जाए तो मुझे कमेंट्स करके ना बिल्कुल इसके बारे में बताइएगा कि आपको कैसी लगी मेरी एप्लीकेशन, है। और अधिक से अधिक इस एप्लीकेशन को शेयर कर दें, ताकि आपके जान पहचान दोस्त भाई रिश्तेदारों में भी जो है इस एप्लीकेशन का बेनिफिट ले पाए। ओके दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी को तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।